केला प्रेमी बंदर। जंगल के बीचों बीच एक मजेदार बंदर रहता था जिसका नाम था बंटी। उसे पेड़ों से झूलने से भी ज्यादा पसंद थे केले। एक दिन बंटी को जमीन पर कुछ चमकीला पीला दिखा। उसे लगा कि ये एक केला है। बंटी ने झटपट उसे उठाया और एक बड़ा सा कॉर्न ले लिया। बंटी चिल्लाया। वो केला नहीं था, वो तो वन रेंजर का पीला जूता था। सारे जानवर हंसने लगे। हाथी खिलखिलाया, तोता चिल्लाया, अब बंटी जूते खाता है। शर्मिंदा होकर लेकिन मुस्कुराते हुए बंटी बोला, ओह, लगता है मुझे केले की शेप